इसका पहला पार्ट आपने देखा होगा, गाड़ी मिसफायर कर रही थी। स्पार्क प्लग और इग्निशन कॉइल और करंट की इशू नहीं था। सीएनजी पे गाड़ी ज़्यादा चलाते थे कस्टमर, इसलिए पेट्रोल का इसमें इशू आ रहा था। इसका जो फ्यूल पंप है ये हमने निकाल लिया है। इसका एक तो प्रेशर डाउन था काफ़ी, और जो इंजेक्टर थे वो आगे से ब्लॉकेज थे। तो अभी हम फ्यूल पंप और इंजेक्टर का काम करेंगे। ये इसमें मोटर लगी होती है, और ये जो आपका होता है ये होता है गेज, जो बताता है कि पेट्रोल कितना है। और एक ये फिल्टर लगा होता है टैंक में, ये आप देख लो कितना गंदा है। तो पूरा फ्यूल पंप हम चेंज करेंगे इसका। और ये इंजेक्टर हैं, तीनों इंजेक्टर इसके चेंज होंगे, क्योंकि पूरे जो को रखें क्लीनिंग से बात बनेगी नहीं, फिर आगे दिक्कत आएगी। तो आपकी गाड़ी अगर सीएनजी में है तो कम से कम सुबह सुबह आप उसको 5-10 किलोमीटर पेट्रोल पे चलाओ, जिससे ये आपका फ्यूल पंप भी काम करता रहे, इंजेक्टर भी खुले रहें। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ये आप देख लो, ये नया फ्यूल पंप है इसका, और 12-13 हज़ार का खर्चा आ जाता है टोटल इस काम में।